again in my channel. Today is our last topic of the chapter stars and the solar system. So students, what do you mean by moon? Have you ever see this moon in the sky? Yes. Which time? Daytime? No, night time. Moon is actually a natural satellite which revolve around the earth. Its equatorial diameter is 3476 km, whereas its volume is 1/49th of earth's volume. Means you can fit 49 moon in one earth. Average distance from earth is 3,84,400 km. Means it's so far. Moon surface is covered with craters, means you can say gadhe, and with lofty mountains, as well as roughly surface. Got it? No atmosphere is there, because agar atmosphere hota to hum fir moon pe hi rehte, hum earth pe kyun rehte? Okay, so what next? Next is mass of the moon. Moon ka mass hai aapka 1/8 of the earth, and its gravity is 1/6 of the earth gravity. Agar aapko you can say, agar aap earth pe 1 feet ka jump lete hain fir niche aa jate hain because of gravitational force, to aap wahan par kya karenge? Wahan par aap 6 feet tak easily जंप कर सकते हैं. व्हाट अबाउट द शेप एंड शेप सरफेस एंड साइज ऑफ मून? शेप इज राउंड, सरफेस ऑफ मून इज डीप वैली, लोफी माउंटेन्स एंड न्यूमरस क्रेटर्स. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज इट्स टेम्परेचर. सरफेस टेम्परेचर ऑफ मून राइज टू 135 डिग्री सेल्सियस ड्यूरिंग डे टाइम एंड डाउन टू -170 डिग्री सेल्सियस ड्यूरिंग नाइट टाइम. गॉट इट? What about rotation and revolution of the moon? So when we talk about rotation and revolution, the moon move on its orbit in an elliptical manner, and that you can say tilt is around 5 degrees. And what about when moon goes around the earth once in 29.5 day, means starting from Amavasya to Purnima, again back to Amavasya, it completely takes 29.5 days. So what about the phases of moon? Just look at here, follow this cursor. New moon means like a newborn baby, new moon is there. Then waxing crescent, beta crescent is less than half and gibbous is more than half. This is like a banana shape. Waxing means increasing. Got it? So waxing crescent means here the moon is actually completely in front of sun. Got it? Then it just revolve on its axis, and with a tilt, just because of that tilt, this moon surface gets light from the sun. So this waxing crescent first, and then first quarter we are able to see that moon means in half hum moon ko dekh sakte hain. Then waxing gibbous is when moon is more than half. Yahan pe dekhiye, almost moon 3 3/4 hai, and gibbous means swelling. फुल मून जब आता है तो आपकी आ जाती है पूर्णिमा. फिर वो घटना शुरू होता है, वैनिंग शुरू होती है. वैनिंग मीन्स डिक्रीज, देन वैनिंग गिबस. ऑफकोर्स क्योंकि ये हाफ से ज़्यादा है, देन थर्ड क्वार्टर जब आपका मून हाफ हो गया, देन अगेन वैनिंग क्रिसेंट. आपका मून डिक्रीज करते जा रहा है और फिर आ गया आपका न्यू मून. ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें याद रखनी है. फिर से देखिए मैं बता रही हूँ, जब सन यहाँ पर है, इमेजिन कर लीजिए सन यहाँ पर है, ठीक है,
ये टिल्ट हो रहा है, और जब ये टिल्ट हो रहा है तो फिर टिल्ट जब होगा तो क्या होगा, उसका सरफेस धीरे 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 सन के साइड आते रहेगा। जब सन के लाइट के कांटेक्ट में आएगा वो सरफेस, तो वो क्या करेगा, वो शाइन करेगा। ठीक है, सो ये हैं आपके पूरे पॉइंट्स। सनलाइट में जो भी मून का सरफेस आएगा वो विजिबल होगा, वेयर एज जो नहीं आएगा वो विजिबल नहीं होगा। एक बार जस्ट पॉज दिस वीडियो एंड राइट डाउन योर नोट्स। लूनर एक्लिप्स, अब बात कर रहे हैं हम किसकी, चंद्र ग्रहण की। यहाँ देखिए, ये है सन, ये है हमारा अर्थ, और यहाँ पे है हमारा मून। ठीक है, होता क्या है, लूनर एक्लिप्स मेनली अकर व्हेन द मून द अर्थ एंड द सन आर वेरी क्लोजली अलाइंड विद ईच अदर एंड द अर्थ इज प्रेजेंटली एग्जैक्टली इन द मिडल ऑफ द मून एंड सन। जब मून एंड सन के एग्जैक्टली मिडल में सर अर्थ आ जाती है तब आता है हमारा लूनर एक्लिप्स। और सोलर एक्लिप्स कैसे आता है, वो क्वेश्चन है मेरा आपके लिए, दैट व्हेन सोलर एक्लिप्स टेक्स प्लेस, वो आपको कमेंट करना है। गॉट इट। नेक्स्ट इज लूनर एक्लिप्स में बेटा मून यू कैन से रिफ्लेक्ट नहीं कर पाता लाइट ऑफ सन, एंड हेंस जो लाइट जो मून होता है वो कैसा अपीयर होता है, रेडिश इन कलर। सो नेक्स्ट इज फेस्टिवल्स, अब हम कौन कौन से फेस्टिवल्स मनाते हैं, मतलब थैंक यू चंदा मामा कि आपने हमको कुछ फेस्टिवल्स मनाने को दिए अपनी वजह से। फर्स्ट इज दिवाली, जब न्यू मून आता है मीन्स जब अमावस्या की रात होती है तब हम दिवाली सेलिब्रेट करते हैं। जब फुल मून होता है मीन्स पूर्णिमा की रात होती है तब हम गुरु नानक जयंती सेलिब्रेट करते हैं और गुरु नानक बर्थडे। बट जब महाशिवरात्रि होती है तो महाशिवरात्रि कब होती है, महाशिवरात्रि होती है बेटा आपकी महाशिवरात्रि 13th नाइट को होती है ऑफ वैनिंग मून। ठीक है, मतलब जब मून घटना शुरू हुआ पूर्णिमा से तो उसके 13वें दिन महाशिवरात्रि पड़ेगी। ईद उल फितर, ईद उल फितर में जो क्रिसेंट मून होता है जब चांद नया नया दिखता है तब हम उसको ईद उल फितर सेलिब्रेट करते हैं। आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स और मैन मेड सैटेलाइट्स, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स नेचुरल सैटेलाइट ऑलरेडी अवेलेबल है विच इज मून। आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो हमने अपने लिए भेजी हैं, और वो कौन है, सबसे पहले जो सैटेलाइट लॉन्च की गई थी वो USSR मींस रशिया ने की थी, नेम्ड एज स्पुतनिक 1 ऑन October 4, 1957। फिर अमेरिका, अब क्यों पीछे रहे, अमेरिका ने किया एक्सप्लोरर 1 ऑन January 31, 1958। फिर वही हम इंडियंस कम थोड़ी ना है, हम इंडियंस ने लॉन्च किया इन 1945 नेम्ड आर्यभट्ट। एंड व्हाट अबाउट अदर सैटेलाइट्स, इंडिया इसी पे पीछे नहीं रहा और इंडिया ने और सैटेलाइट्स लॉन्च की लाइक भास्करा, रोहिणी, कल्पना 1, इनसेट, IRS, एड्यूसेट, एप्पल एंड मेनी अदर्स। एड्यूसेट मींस एजुकेशन सैटेलाइट, एंड एप्पल जो सैटेलाइट है बेटा वो सैटेलाइट जियो स्टेशनरी है। जियो स्टेशनरी का मतलब हमने उसको एक फिक्स ऑर्बिट में प्लेस किया है, एक फिक्स पोजिशन पे। ठीक है, वॉट अबाउट यूजेज ऑफ सैटेलाइट, हमने यूजेज ऑफ सैटेलाइट तो बहुत जगह देखे हैं, जैसे हम जो टीवी देख रहे हैं, जो फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, आप अभी ये जो यूट्यूब देख रहे हैं वो सब सैटेलाइट की वजह से है। तो सैटेलाइट को हम यूज़ करते हैं फॉर मिलिट्री कम्युनिकेशन, फॉर टेली कम्युनिकेशन, फॉर सैटेलाइट फ़ोन, फॉर वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल, फॉर केबल टीवी, फॉर डिश एंटीना, फॉर सैटेलाइट इंटरनेट जैसे अभी हम यूज़ कर रहे हैं, वेदर फोरकास्टिंग, फोटोग्राफी। अब स्पेस से कोई भी सैटेलाइट आ रही है, इसको कोई भी फोटो आ रही है तो वो कौन भेज रहा है, सैटेलाइट भेज रही है। एक्सरे एंड इंफ्रारेड व्यू ऑफ यूनिवर्स, नेविगेशन, डीप स्पेस एक्सप्लोरेशन एंड मेनी मोर। नेक्स्ट इज एस्ट्रॉयड, अभी अभी एक खबर आई थी कि 28th of April को एक एस्ट्रॉयड आकर के टकराने वाला है किससे, हमारी अर्थ से। एस्ट्रॉइड्स होते क्या हैं, एस्ट्रॉइड स्मॉल रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि मेनली ऑर्बिट सन के ऑर्बिट में मिलते हैं। ठीक है,
बट जनरली ये मार्स एंड जुपिटर के बीच में भी मिलते हैं, बिकॉज वहाँ पे जो स्पेस होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है. इसको जो मार्स एंड जुपिटर के बीच में जो एस्ट्रॉइड प्रेजेंट है उसको बोलते हैं एस्ट्रॉइड बेल्ट. आप इस पिक्चर में इजीली देख सकते हैं, ठीक है. और ये और भी अदर प्लेसेस पे मिलते हैं. नेक्स्ट इज कॉमेट. अब कॉमेट क्या है? कॉमेट आर बिग पीसेस ऑफ आइस एंड रॉक दैट ऑल्सो रिवॉल्व अराउंड द सन इन एन एलिप्टिकल शेप्ड ऑर्बिट. कॉमेट्स आर द लेफ्ट ओवर पीस ऑफ rocks that were formed at the time when the solar system was beginning in formation. अब होता क्या है कि comets हमारी earth हम कैसे बनते हैं? हम rocks से ही तो बनते हैं. तो further comets combine करके क्या बन जाता है? Yes, एक planet. ठीक है. comets are often observed to have a tail. The tail appears as comet approaches the सन. अब ये जाते हैं और कॉमेट्स अर्थ की टुवर्ड्स जाते हैं और वहीं पे मेल्ट डाउन हो जाते हैं. मेनली ये गैस एंड डस्ट डिस्चार्ज करते हैं एंड जस्ट बिकॉज ऑफ हीट ऑफ सन ये क्या हो जाते हैं? हमेशा उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में अप्रोच करते हैं. गॉट इट. नेक्स्ट इज डिस्टेंस बिटवीन द सन एंड द कॉमेट इंक्रीज द साइज ऑफ द टेल ऑफ द कॉमेट ऑल्सो इंक्रीजेज. मीन्स जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज करेगा कॉमेट की टेल वैसे वैसे इंक्रीज करेगी. अब नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जब कॉमेट रिवॉल्व करता है सन के तो हम उसको डेली तो नहीं देख सकते क्योंकि उसका भी तो एक ऑर्बिट है. अब उसको हम देख सकते हैं एक प्रॉपर टाइम में, मतलब एक टाइम फिक्स होता है. जैसे एक है हैलेस कॉमेट. हैलेस कॉमेट 76 ईयर्स में एक बार दिखता है. अभी ये दिखा था 1986 में और अब दिखेगा 2062 में. नेक्स्ट इज मीटियोराइट्स एंड मीटियोर्स. लुक, मीटियोराइट्स एंड मीटियोर्स लाइक आपने टूटता तारा देखा है. एक्चुअली वो टूटता तारा है क्या? वो है आपका गैस डस्ट एंड रॉक से बना हुआ एक रॉक है जो कि अर्थ के टूवर्ड्स आता है एंड जस्ट बिकॉज बहुत ही ज़्यादा वो यू कैन से स्पीड में आता है एकदम फ्रिक्शन की वजह से वो इवेपोरेट हो जाता है. ठीक है. एंड जस्ट बिकॉज ऑफ दिस फ्रिक्शन एंड हीट वो लाइट एमिट करता है. द एस्ट्रॉइड्स इन दिस स्पेस समटाइम्स कोलाइड विद ईच अदर एंड फॉर्म मेटेराइट्स. अब एस्ट्रॉइड दो कोलाइड किए और क्या बन गया? मीटियोराइट्स. हेंस द स्मॉल पीस ऑफ एस्ट्रॉइड आर कॉल्ड मीटियोराइट्स. फ्रॉम दीज मीटियोराइट्स मीटियोर्स आर फॉर्म्ड. व्हेन मीटियोराइट एंटर द एटमॉस्फेयर ऑफ द अर्थ इट अपीयर्स एज अ स्ट्रीक ऑफ लाइट इन द स्काई और अ मीटियोर. द मीटियोर जनरली हैव हाई स्पीड एज दे एंटर द एटमॉस्फेयर. थस दे गेट हीटेड अप ड्यू टू द फ्रिक्शन ऑफ द एटमॉस्फेयर. जब तक वो रॉक हमारे अर्थ सरफेस में नहीं आए हैं तब तक हम उसको मीटियोर बोलेंगे. बट जैसे ही वो हमारे अर्थ सरफेस में आ जाएगा हम उसको मीटियोर बोलेंगे. हेंस द मीटियोर लाइट अप स्ट्रीक ऑफ लाइट. हाउएवर दे गेट इवेपोरेटेड इन द स्काई बिफोर रीचिंग द अर्थ सरफेस एंड दिस स्ट्रीक ऑफ लाइट इज देयरफॉर विजिबल फॉर अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. हम बोलते हैं टूटता हुआ तारा, टूटता हुआ तारा इज एक्चुअली व्हाट? मीटियोर. गॉट इट. लाइक दिस मीटियोर शावर. सो दिस मीटियोर शावर इज एक्चुअली व्हाट? व्हेन ऑल द मीटियोर्स गेट क्रॉस और यू कैन से कॉमेट टेल अ लार्ज नंबर ऑफ फ्लाइंग मीटियोर्स कैन बी ऑब्जर्व इन द स्काई. दिस इज कॉल्ड अ मीटियोर शावर. सर्टेन मीटियोर शावर अकर पीरियोडिकली इन द स्काई. ठीक है. जब कॉमेट टूट करके गिरते हैं तो उसको मीटियोर शावर बोलते हैं. और स्टूडेंट्स, सो इफ यू लाइक दिस वीडियो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड डोंट फॉरगेट.